हाय फ्रेंड्स, हम अभी समय आए हैं बामन ब्रिज पे। और ये बामन ब्रिज काफ़ी पुराना ब्रिज है। एंड आप देख रहे हो ये ब्रिज ब्रिटिश टाइम का, आई थिंक इसको 100 साल हो चुके हैं ब्रिज को। ठीक है, तो अभी फ़िलहाल ये ब्रिज को बंद कर दिया गया है बिकॉज ये काफ़ी बहुत नाजुक है, कभी भी गिर सकता है। तो उसके बाजू में एक नया ब्रिज बना जा रहा है रेलवे का। ठीक है, एंड हम यहाँ पे है, काफ़ी एकदम क्लीन पानी दिख रहा है, बहुत अच्छा दिख रहा है यहाँ पे घूमने के लिए। आदित्य आदित्य कैसा लग रहा है भाई यहाँ पे? पावर भाई, फुल पावर ना भाई। देखो काफ़ी एकदम दूर दूर तक पूरा ब्लू पानी, इतना बेहतरीन लग रहा है घूमने का, बहुत अच्छा लग रहा है, फील बहुत ही अच्छा फील हो रहा है भाई, बहुत ही अच्छा, एकदम क्लीन पानी। लम्हे भी गुनगुनाए, बिन कहे बातें यूं चलती जाए, ये दिन शामों में ढलते जाए, हवाएं जुल्फों में घुलती जाए, कोई पूछे जो मुझे